हेलो गाइस, मैं आपके सामने एक शायरी पेश करना चाहता हूँ। जब हमें अपनों से उम्मीदें होती हैं हौसले की, जो हमें उनसे नहीं मिल पाती हैं, उसी के रिलेटेड ये शायरी है। होप आपको पसंद आए। तो अर्ज यूं है कि ये कैसा हौसला तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसा हौसला तुम अपनों से मांग रहे हो। नादान हो, सूखे पेड़ों से ताजा फल मांग रहे हो। ये कैसा हौसला तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसा हौसला तुम अपनों से मांग रहे हो। सूखे पेड़ों से ताजा फल मांग रहे हो। ये कैसा सपना तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसा सपना तुम अपनों से मांग रहे हो। नादान हो, रात के अंधेरे में दिन का उजाला मांग रहे हो। ये कैसा सपना तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसा सपना तुम अपनों से मांग रहे हो। रात के अंधेरे में दिन का उजाला मांग रहे हो। ये कैसी खुशी तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसी खुशी तुम अपनों से मांग रहे हो। नादान हो, सूखे रेगिस्तान में पानी का समुंदर मांग रहे हो। ये कैसी खुशी तुम अपनों से मांग रहे हो, ये कैसी खुशी तुम अपनों से मांग रहे हो। सूखे रेगिस्तान में पानी का समुंदर मांग रहे हो। थैंक यू गाइस।